बंगाल में अवैध निर्माण के खिलाफ यह बड़ा अभियान चलाया गया है। केएमसी यानी कि कोलकाता म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ने कई इमारतों पर बुलडोजर भी चलाया है, जो तस्वीर मैंने आपको दिखाई, और कार्रवाई की। केएमसी की रडार में राजू नस्कर से जुड़ी संपत्तियां भी। अब पार्षद फैज खान, सोना पप्पू के ठिकानों पर एक्शन। सबसे बड़ी कार्रवाई भी तिलजला इलाके में हुई है। अब ये सब वो नाम हैं जो अवैध तरीके से भूमि अधिग्रहण के लिए जाने जाते हैं। इनका बोलबाला टीएमसी के शासन में रहा और इन्हीं पर अब एक कार्रवाई शुरू हुई है, जो अलग अलग चरणों में मैंने आपको दिखाई है। 2 7 मंजिला इमारतों को गिरा दिया गया। इमारतें बिना नक्शे के बनाई गई थी। अधिकारियों ने इसे नियमों का गंभीर उल्लंघन बताया और तब यह कार्रवाई।